मॉर्निंग क्लास। पिछले वीडियो में हम बात किया था एक न्यूमेरिकल पे, आप वेल्डिंग था। अब से हम वादा न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के ऊपर डिस्कस करते हैं। आप वेल्डिंग का न्यूमेरिकल बात करते हैं। आर्क वेल्डिंग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के ऊपर हम बात करेंगे। आर्क वेल्डिंग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में बेसिकली हम लोग कांस्टेंट वोल्टेज कैरेक्टरिस्टिक्स, इसमें कि लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स पे बेस्ड न्यूमेरिकल था, उसको डिस्कस किए थे। अब फिर हम दूसरा न्यूमेरिकल है वो आपका ग्रुप कैरेक्टरिस्टिक्स या ग्रुपर कैरेक्टरिस्टिक्स या पैराबोलिक बिहेवियर वाली कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर बात करेंगे। ठीक है, इसमें कांस्टेंट करंट की कंडीशन होगी जो आपका ग्रुप कैरेक्टरिस्टिक्स है, और जो लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स था वो कांस्टेंट वोल्टेज के ऊपर बात कर रहा था। जब आर्क की स्टेबिलिटी के ऊपर बात होगी में, और ये कहा जाएगा कि कांस्टेंट करंट कैरेक्टरिस्टिक्स है, आई एस आई टी होगा। यहाँ पे आई टी आपका कांस्टेंट करंट ट्रांसफार्मर है, और अगर बात किया जाएगा कांस्टेंट वोल्टेज या फ्लैट कैरेक्टरिस्टिक्स या लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर, तो वहाँ पर वी ए वी टी होगा। यहाँ पे वी ए आर्क वोल्टेज है और वी टी कांस्टेंट वोल्टेज ट्रांसफार्मर। ठीक है, अभी जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है वो बेसिकली कांस्टेंट करंट के ऊपर निर्धारित करेंगे। ठीक है, तो पहले न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को डिस्कस कर लेते हैं, बात कर लेते हैं प्रॉब्लम को, उसके बाद उसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं। क्वेश्चन है वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स, क्वेश्चन वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स of a power source VI characteristics of a power source, इसके characteristics का बनाया गया है I square is equal to I square t is equal to minus 600 V minus 60 V minus 60, ये कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन है। I square t is equal to minus 600 V minus 60। ठीक है, VI characteristics of a power source I square t equal to minus 600 V minus 60. Here, if the arc characteristics is given by the characteristics is given by IA is equal to 30, IA is equal to 20, V minus 16. Determine the power of the stabilizer. ये क्वेश्चन है।
इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है? वोल्टेज करंट कैरेक्टरिस्टिक वीआई कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पावर सोर्स लिखा गया है इसका -600 -16 ये कैरेक्टरिस्टिक्स दिखाई गए। If the arc characteristics is given by the I is equal to 20 minus 16. Determine the power of a stable. ये फाइंड आउट करना है पावर, फाइंड आउट करना है स्टेबल आर्क का पावर फाइंड आउट करना है। स्टेबल आर्क का पावर फाइंड आउट करना है। इसका मतलब स्टेबल आर्क के टाइम पे I is equal to IT होगा। क्यों? क्योंकि VI कैरेक्टरिस्टिक्स जो दिखाया गया है वो पैराबोलिक बिहेवियर का है। जो इक्वेशन लिखा गया है वो पैराबोलिक नेचर का है। अगर पैराबोलिक नेचर का है तो इसका मतलब जो कैरेक्टरिस्टिक्स कर्व है वो दो कैरेक्टरिस्टिक्स टाइप का है, पैराबोलिक बिहेवियर टाइप का है। अगर पैराबोलिक बिहेवियर टाइप का कैरेक्टरिस्टिक्स कर्व है आपका तो आप ऑब्वियसली जान जाएंगे कि ये ऊपर कैरेक्टरिस्टिक्स कर्व है या ऊपर पैराबोलिक है या कांस्टेंट करंट कैरेक्टरिस्टिक्स है। और वैसे भी इस इक्वेशन में आप देख रहे हैं I² की फॉर्म में, इसलिए यहाँ पे कांस्टेंट करंट कैरेक्टरिस्टिक्स का इक्वेशन इंप्लीमेंट करें। ठीक है, रफ कर देते हैं इसको, क्वेश्चन कर देते हैं, सॉल्यूशन क्या है ना। तो आपका सॉल्यूशन सबसे पहले VI कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन दिया गया है, उसको हम लोग नोट डाउन करेंगे। इक्वेशन है I² T इक्वल टू -600 ब्रैकेट में P माइनस 60। ये चीज है, ये आपका इक्वेशन नंबर 1 है। इक्वेशन नंबर 1 इसमें इक्वेशन नंबर 1 में I² T है, इसका मतलब करंट का नेचर जो है वो पैराबोलिक नेचर का है। इसका मतलब ये उदाहरण है पैराबोलिक का बिहेवियर है वो पैराबोलिक का है। अब जब बिहेवियर पैराबोलिक दिखा रहा है तो इसका मतलब कांस्टेंट करंट कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे फॉलो होगा। अब अगर कांस्टेंट करंट कैरेक्टरिस्टिक्स फॉलो होगा तो उस पे जो बेस्ड इक्वेशन है उसको हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे। और इक्वेशन एक और हमारा था, आर्क कैरेक्टरिस्टिक जो दिखाया गया था वो इससे दिखाया गया था IA इक्वल टू था 20V माइनस 16। ये था आर्क कैरेक्टरिस्टिक्स। ठीक है, अब फॉर स्टेबल आर्क जनरेशन और स्टेबल आर्क जनरेशन IA इक्वल टू IC। IA इक्वल टू IT। और स्टेबल आर्क जनरेशन IA इक्वल टू IT। इस केस में कांस्टेंट करंट के केस में या इसी को बोलते हैं लूप कैरेक्टरिस्टिक्स।
क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं ग्रुप कैरेक्टरिस्टिक्स के टाइम पे आप चीजें देख रहे हैं। आई इक्वल टू आई। अब आई स्क्वायर ए इक्वल टू आई स्क्वायर बी। आई स्क्वायर ए इक्वल टू आई स्क्वायर सी। मतलब आप स्क्वायर कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज हो जाएगा। अब मिटाना पड़ेगा क्योंकि नीचे डिस्प्लेटी आपको नहीं दिखेगी। इसको ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। हमने पहले आई कैरेक्टरिस्टिक लिखा, इसका नेचर पैराबोलिक है। इसका मतलब आप ध्यान देंगे यहाँ पे कांस्टेंट करेक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स का होगा। आर कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन क्या करेंगे? स्टेबल आर कन्वेंशन के लिए जो निर्धारण पैराबोलिक बिहेवियर का है, इसलिए आइए इसको तो आएगा मान होगा ग्रुप कैरेक्टरिस्टिक्स ये कंडीशन फॉर स्टेबल आर। जैसे कि लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए ये इक्वल टू dt है, उसी तरीके से ग्रुप कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए आइए इसको और स्टेबल आर, ठीक है। आप ऐसे लिख लीजिए आई स्क्वायर इक्वल टू आई स्क्वायर सी। आई स्क्वायर ए लिखने के लिए इसको क्वेश्चन नंबर कर दिया। क्वेश्चन नंबर 2 का स्क्वायर करेंगे तो आई स्क्वायर क्या आ जाएगा? बाय स्क्वायर डी आता है। क्वेश्चन नंबर 1 सही है। क्वेश्चन नंबर 2 का स्क्वायर जो होगा, क्वेश्चन नंबर 2 का जो स्क्वायर करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 1 के बराबर हो जाएगा। इसके हिसाब से क्या करना है? बता ध्यान से देखिएगा इसको। अब क्या करेंगे? स्क्वायर करने के बाद आई स्क्वायर हमारा क्वेश्चन था आइए का स्क्वायर आई की स्क्वायर। तो हम क्या कर रहे थे? क्वेश्चन नंबर 2 का स्क्वायर कर रहे थे। तो क्वेश्चन नंबर 2 का स्क्वायर कीजिए। क्वेश्चन नंबर 2 का स्क्वायर करेंगे 2.20 b minus 16। ये आइए था, इसका स्क्वायर करेंगे आइए था, ये वैल्यू जो है वो आइए के बराबर, ठीक है। ये दिया गया है क्वेश्चन में। आप कैरेक्टरिस्टिक्स इक्वेशन इसका स्क्वायर करेंगे, आईटी का स्क्वायर कर देंगे ना, दिया गया क्वेश्चन नंबर 1 के फॉर्म। तो आपका वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स पावर सोर्स का आईटी स्क्वायर दिया गया, ठीक है। तो कर देंगे तो क्या आ रहा है आपका? तो आपका गिवन जो है 600 b minus 16। ये क्वेश्चन में दिया गया क्वेश्चन नंबर को बता, ठीक है। तो इसे सॉल्व कीजिए।
सॉल्व करेंगे बाय 200 this by plus 256 this by 300 plus 256 minus 32 b equal to 600 b minus 36,000 ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन जो है वो -600 क्वेश्चन आई स्क्वायर टी का माइनस आई स्क्वायर टी का इक्वेशन आपको याद नहीं क्या था आई स्क्वायर टी का इक्वेशन था वो था माइनस 600 b minus 60 ये इक्वेशन था ठीक है। यहाँ पे पावर आप सकता है ठीक है। जो हमारे क्वेश्चन में भूल गए ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में आप दोबारा नहीं मेंशन कर पाएंगे क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नॉट डेट कर ठीक है। यहाँ से आएगा कि -600 हो जाएगा -600 प्लस 36,000 ठीक है। ये चीज हो गया। अब जब इसको सॉल्व करेंगे आप तो सॉल्व करने पे जो वैल्यू मिलेगी वो आपको मिलेगी 400 प्लस 664 माइनस 1200 b ये इक्वेशन आपको नोटेशन फॉर्म में मिल गया। अब ये इक्वेशन आपका सॉल्व होगा ठीक है। x plus bx plus c equal to 0 इस फॉर्म का इक्वेशन है। इससे आप वोल्टेज की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे ठीक है। वोल्टेज की एक वैल्यू आपको मिलेगी 23.40 वोल्ट और दूसरी वैल्यू मिलेगी आपको 7.09 वोल्ट 7.09 वोल्ट दूसरी वैल्यू आपको ये बट at 7.09 वोल्ट 7.09 वोल्ट पर what is 7.09 volt I is equal to I की वैल्यू इक्वेशन आपका रखेंगे I is equal to 20 ब्रैकेट में b minus 16 वाले इक्वेशन I is equal to 20 b आपका 7.09 minus 16 ये वैल्यू मिलेगी तो आप निगेटिव मिलेगी ये वैल्यू जो मिलेगी वो निगेटिव मिलेगी और करंट की वैल्यू निगेटिव नहीं होगी इसलिए हम लोग नेगलेक्ट कर देंगे तो नेगलेक्ट द वैल्यू 7.09 वोल्ट 7.09 वोल्ट वाली वैल्यू हम नेगलेक्ट कर देंगे नेगलेक्ट करेंगे 7.09 वोल्ट की वैल्यू तो नेगेटिव वैल्यू
13.9 वोल्ट केवल हमने नेग्लेक्ट कर दिया, ठीक है। हेंस वोल्टेज V voltage V is equal to 23.40 volts। इसको हम यूज करेंगे, इसको जब यूज करेंगे आप तो करंट ऑफ द आर्म एट दिस वोल्टेज से इसमें वैल्यू रखेंगे आपका आगे इस वैल्यू को जब रखें करंट एट दिस करंट ऑफ आर एट दिस वोल्टेज IT is equal to 20 V minus 16। ये वैल्यू हम लोग इसका वैल्यू रखेंगे, वैल्यू रखिए इस पे काम हो जाएगा 20 V वैल्यू आएगा 20.04 minus 16 या तो सॉल्व करेंगे, ठीक है। जब ये सॉल्व करेंगे तो 148 एम्पीयर आ रहा है, सॉल्व करेंगे 148 एम्पीयर की वैल्यू आपको मिल रही है, 148 एम्पीयर की वैल्यू आपको मिल रही है। So power of arc P is equal to V into I, V into I, power of arc V into IT। वोल्टेज की वैल्यू आपकी है 23.04 23.40 into IT की वैल्यू आई है 148 एम्पीयर। इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आएगा 3463.2 वाट। सो किलोवाट में कन्वर्ट कर देंगे 3.463 किलोवाट आपका पावर आपको मिल जाएगा, पावर मिलेगा और ये 148 आपका करंट की वैल्यू मिलेगी। तो पावर ऑफ स्टेबल आर्क वैल्यू आपको मिल गई। इस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन को सॉल्व करेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। आज के लिए इतना ही।